मित्रों, भाइयों बहनों, आज मैं 135 करोड़ देशवासियों से कुछ कहना चाहता हूँ। क्या कहना चाहते हो? आपको निराशा होगी, अच्छा, तकलीफ होगी, क्यों? लेकिन आपको सहन भी करना होगा। अच्छा, मित्रों, जब पेट्रोल का दाम बढ़ा था हाँ, तो लोग घबरा गए थे, क्यों नहीं? लेकिन मैं कहा था भाइयों बहनों, आप घबराइए मत, कुछ होने वाला नहीं है। अच्छा, क्योंकि जब पेट्रोल का दाम कम था तो लोग सुबह में बाइक से ही लाइटिंग करने जाया करते थे। अच्छा, और भाइयों बहनों, जब पेट्रोल का दाम बढ़ा तो लाइटिंग तो छोड़ो, मार्केट भी पैदल जाने लगे। अच्छा, यहाँ पर अगर अमरीश पुरी साहब वो बोलते तो कैसे क्या बोलते? अरे भाई, अरे वाह, मैं हूँ अमरीश पुरी और भाई मैं ऊपर से नीचे सिर्फ तेल डालने के लिए आया हूँ। जॉनी लीवर हंसी। अरे बाबा मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं बाबा। मैं तो हर वीडियो में बोलता हूँ बाबा, क्योंकि मुझे काम करना पड़ता है बाबा, और यहाँ जितनी बाइक है बाबा उसमें तेल डालता हूँ बाबा। मिथुन चक्रवर्ती को अबे, अपन का नाम शंकर है, शंकर दादा। हाँ, अपन बंगाल से खड़ा था, मुझे टिकट मिला था, हाँ, लेकिन अपन जीत नहीं पाया। लेकिन टेंशन नहीं है, टेंशन इस बात की है कि जब पेट्रोल का दाम बढ़ा था यार, मुझे बहुत टेंशन हो गई थी। मैं भी अगर शूटिंग के लिए जाता हूँ तो 1000 रुपया का तेल डलवाना पड़ता था। सैफ अली खान की आवाज कोई नहीं निकालता। वाह, कमाल करते हो यार। मैं हूँ सैफ अली खान। वाह यार, अब तो बहुत मजा आ रहा है यार। इतने भाई लोग हैं और गाड़ी में तेल डालकर बहुत मजा आ रहा है। वाह। अच्छा, कुछ भोजपुरी वाले आनंद मोहन और आनंद मोहन भोजपुरी का आय हाय हाय आय बूढ़ी ए, अरे केनी बालू हो तनी हे नहीं आवे ना तो हर गाड़ी में तेल डाल दी। आई लव यू। बुढ़िया क्या बोलेगी? अरे का है बुढ़ाऊ, एकदम बुढ़ाउती में पगलाइए गइल बला का। अरे पगलाइल नहीं खिटनी है नहीं आवे ना, बड़ा नीक लगे चलो आई लव यू। अच्छा, गोरखपुर के सांसद रवि किशन जी होते तो क्या वो बोलते? बोलते नमस्कार प्रणाम हर हर महादेव। ए बाबू हो, आज हमें पेट्रोल टंकी पर पानी बाबू और बहुत अच्छा लगा तो बाबू काम करके बाबू कहे कि हम हमेशा कहिला की जिंदगी झंडवा और बाबू फिर भी घमंडवा। वाह वाह वाह, मतलब धर्मेंद्र साहब होते तो क्या बोलते हैं? धर्मेंद्र सर, बसंती बसंती तेरा गाड़ी किधर है बसंती? आज मैं सिर्फ तेरी गाड़ी में तेल डालूंगा। इतने भाई लोग हैं और मुझे बहुत प्यार देते हैं। दोस्तों, एक बात कहना चाहता हूँ कि अगर आप लोग वीडियो देखते हो तो वीडियो को शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करो। ऐसे अमिताभ बच्चन। देखो भाषा, मेरा नाम अमिताभ बच्चन है भाई साहब है। तो देखिए, मैं हमेशा गाना गाता हूँ और खाई के पान बनारस वाला। तो भाई साहब ये क्या है, पान खाकर या भाई साहब तेल डालता हूँ आए। सुरमा भोपाली। अरे भैया, मेरा नाम सुरमा भाई भोपाली है भैया। अरे भैया, एक बार तो मेरी मैडम आ गई तेल डलवाने के लिए और मैं इतना डाला कि तेल बाहर आ गया भैया। गुलशन ग्रोवर। गुलशन ग्रोवर। बैडमैन गन्ना चूस के। वाह भाई। अरे अबे मैं सपना को मामा ठाकुर के घर छोड़ के आया हूँ। क्यों? क्योंकि भाई ये मेरा ड्यूटी है, मैं तेल डालता हूँ। समझ नहीं आ रहा है, गन्ना चूस के। अशोक कुमार। अरे बेटे, अरे मेरा नाम अशोक कुमार है। अरे क्या करूं, अभी तक कुआर हूं। ऐसे और किसकी आवाज निकालोगे? राजा मुराद। बहुत राजा मुराद की निकालो। राजा मुराद है, बाबूराव है। अच्छा, नाना पाटेकर। नाना पाटेकर। नाना पाटेकर। अच्छा है, आगे तेल का तमाशा देखने आए। कभी आएंगे, कभी बाइक इधर ले जाएंगे, कभी इधर ले जाएंगे, तेल नहीं भरवाएंगे। अच्छा है, बहुत अच्छा है। अच्छा है क्या, अभी तू छोटा बच्चा है ऐसे सब। परेश रावल। परेश रावल। ये रे बाबा, ये राजू, ये श्याम, ये रे बाबा किधर है रे? ये रे बाबा, ये माइला, मैं बोला इधर तेल डालने के उधर भाग गए रे बाबा। या ऐसे तुम्हें बोल जाओ ये कभी और नहीं सकता, और तू मुझे बोल जाओ ये मैं कभी ऑर्डर नहीं दूंगा, बस मैं तेल डालूंगा। मोटू पतलू कार्टून जो जट पड़ेगा तेल डलाएगा क्या कविता कही? अरे कविता के बच्चे कविता छोड़ो, इधर इंटरटेनमेंट करो। अरे मोटू, जब देखो खाने की बात करते हो। अरे मोटू, कुछ तो सोचो। पतलू
खाली पेट दिमाग की बत्ती, ऐसे सब आवाजें रहती है भाई। बहुत गजब निकाली। हाँ आइए दोस्तों, हमारे भाई दीपक जो अलबेला की मिमिक्री आपको अच्छी लगी है तो हमारे चैनल का नाम है सिराज आशु बच्चन। जाइए, बहुत सुपर हिट वीडियो पड़ी है, सिंगिंग, डायलॉग, कॉमेडी। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और भाई को वायरल कीजिए। और चलो मिलते हैं दूसरी वीडियो में।